हेलो एवरीवन, मैं हूँ यास्मीन। अब तक तो मैंने आपके साथ अपने किचन में बहुत सी लजीज रेसिपीज़ शेयर की हैं। आज मैं आपके साथ इसी किचन में से आपकी सेहत से मुतालिक जुड़ी बहुत सी बीमारियों का इलाज भी दस्तयाब कराऊंगी। चलिए आज मैं आपको बताती हूँ सर्दी खांसी का इलाज हम अपने किचन के मसालों से कैसे कर सकते हैं। पहले तो मैं हल्दी लेती हूँ जो हमारे किचन में आसानी मिल जाती है। सुबह शाम हल्दी पाउडर दूध में मिलाकर पिएं, इससे बैक्टीरिया और वायरस खत्म होते हैं। अब आता है मेथी दाना। मेथी दाने को उबालकर दिन में 2 बार पीने से हमें खांसी में फ़ायदा मिलता है। अब लेते हैं काली मिर्च जो हमारे किचन में आसानी मिल जाती है। 1 चम्मच शहद में चुटकी भर काली मिर्च मिलाकर चाटें। ऐसा दिन में 2 बार करने से हमें खांसी में फ़ायदा मिलता है। शहद और अदरक। 1 चम्मच शहद और आधा चम्मच अदरक पाउडर को 1 कप गुनगुने पानी में मिलाकर पिएं, खांसी में फ़ायदा मिलेगा। तुलसी भी खांसी में बहुत फ़ायदेमंद है। 1 कप गर्म पानी में 5-6 तुलसी की पत्तियां उबाल लें। इसे दिन में 2 बार पिएं, इंशाल्लाह फ़ायदा मिलेगा। किशमिश और नींबू। 1 मुट्ठी किशमिश पानी में उबाल लें। इसमें आधा चम्मच नींबू पानी मिलाकर दिन में 2 बार पिएं, फ़ायदा मिलेगा। गुड़ भी बहुत मुफीद है। 1 टुकड़ा गुड़ और अदरक मिलाकर पीस लें। इसमें 1 चम्मच तुलसी का रस मिलाकर गर्म कर लें। इसे दिन में 2-3 बार खाएं, फ़ायदा मिलेगा। काली मिर्च और मिश्री भी बहुत ही कारआमद है। दोनों को बराबर मात्रा में पीस लें। इसमें देसी घी मिलाकर गोलियां बना लें। इसे दिन में 2-3 बार चूसें, फ़ायदा मिलेगा। काली मिर्च और दूध। 1 कप दूध में 5-6 पीसी काली मिर्च मिलाकर उबाल लें। ठंडा करके इसे दिन में 2 बार पिएं, इंशाल्लाह फ़ायदा मिलेगा। पान। 1 पान के पत्ते को कुचलकर उसके रस में शहद मिलाकर चाटने से खांसी में आराम मिलेगा। ये थे सर्दी खांसी के मुतालिक कुछ घरेलू बेहतरीन नुस्खे। ऐसे ही नुस्खों को देखने के लिए हमारी वीडियोस को देखें, हमारी रेसिपीज़ की भी वीडियोस को भी देखें और हमारी डिशेस को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने ना भूलें। शुक्रिया।